Good morning, guys. It is 8:30 in the morning, 21st of September, and a Tuesday. So yesterday, last night, it was raining. Okay, kal dopahar se, in fact, yesterday afternoon onwards, it was raining continuously. Matlab, you know, the drizzle and light windy. So I'm wearing just a t-shirt, but it is like 13 degrees right now, so it's kind of moderately cold, I would say. So anyways, it's a beautiful, beautiful, beautiful morning where I go. You know, I love this kind of mountain experience. Mujhe bahut hi maza aata hai. So, aaj ka kuch khas plan hai in terms of planning. Let's get going. Ready hote aur aapko batate hain. What I really like about this property is, you know, it's in between nature, surrounded by mountains, a lot of greenery, and barely walk maybe 30 steps, you have this beautiful river. The name of the river is Lidar, or kafi sundar jagah. I really like the location. Matlab aisa pehli bar hua hai na, where I'm staying in a valley kind of a place. कि ना ऐसा है ना कि यार कश्मीर आए और कश्मीर के यू नो ब्यूटीफुल लैंडस्केप्स में एक ट्रैक नहीं किया तो क्या किया. एंड आई एम ऑनेस्टली नॉट इंटरेस्टेड इन हॉर्स ट्रैक एंड हॉर्स राइडिंग एंड ऑल एट द मोमेंट. सो आई एम गोना फाइंड आउट हाउ टू गेट अ गाइड, हाउ टू रेंट अ टेंट, हाउ टू रेंट स्लीपिंग बैग्स, यू नो एनी मोर ट्रैकिंग इक्विपमेंट्स व्हिच इज रिक्वायर्ड. सो दैट इज माई प्लान फॉर द डे, द प्लान ऑफ एक्शन. हमारे जो गेस्ट हाउस के ओनर हैं, मतलब द पर्सन हु टेक्स केयर एवरी, मैंने उनसे बात किया, गाइड वगैरह आसानी से मिल जाएगा, रेंट अ टेंट, एवरीथिंग इज गोना बी स्मूथ. बट आई स्टिल वांट टू गो आउट एंड यू नो डू माय ओन रिसर्च वेयर एवर पॉसिबल. लेट्स सी क्या मिलता है. सो या लेट्स गो. यहाँ पे आसपास आप देख सकते हैं, यू नो देयर आर लॉट ऑफ एक्चुअली काफ़ी सारे गेस्ट हाउस वगैरह है. एंड अपार्ट फ्रॉम गेस्ट हाउस, काफ़ी लोकल लोग रहते हैं. यू नो दिस इज़ लाइक द पहलगाम विलेज. सो इट्स एक्चुअली क्वाइट पीसफुल टू स्टे इन सच प्लेसेस. यू नो आई ऑलवेज प्रेफर दीज काइंड ऑफ प्लेसेस रादर देन होटल्स. या बट ऑफकोर्स एट टाइम्स वी ऑल नीड दैट कम्फर्ट एंड पैम्परिंग. द रेंट्स आर नॉट दैट मच, अप्रॉक्सीमेटली 700 से लेके 1000 तक यू विल गेट इट, which I feel it's really good. And ये आ गया main road. So this is the way जहाँ से हम जाते हैं towards Betab Valley, and this is towards Pahalgam. बहुत सारे गाड़ियाँ हैं, मतलब you know on the main road over there, because apparently some minister is coming here, because there is something called as Pahalgam Club and Convention Center. So some big shot is coming, you know. So lot of police, armed police and CRPF and even SSB. Anyways, तो हमारे देश में ये कितना होता है ना, लाइक सम मिनिस्टर कम्स एवरीवेयर, there'll be so much of hype and everything. ये VIP culture. Anyways, so I am trying to find that shop. I need to ask people and find out. Pata nahi kahan pe. So I'm walking in this beautiful road. These past few days in Pahalgam has been honestly my best experience so far in this Kashmir trip. So it was really superb. But today I'm on a mission.
कुछ हट्स है, ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल हट्स, एंड दे बिलोंग टू द जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट. मतलब इट इज़ कॉल्ड एज JKTDC, सो इट्स जम्मू कश्मीर टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन. उनके हट्स है, सो पीपल कैन एक्चुअली कम हियर एंड स्टे. I do not know the cost, but I'm assuming it will be at least minimum 3,000 rupees per night. But the location is so, so, so mesmerizing and so surreal, beautiful, calm, just, it's just amazing. So I found a beautiful spot to, you know, just relax in the middle of the forest over here. So far the progress is that I have not been able to find the shop where you can rent the tent and sleeping bag and all of that. So I'm going towards the Pahalgam village. तो ऐसा सुनने में आया कि वहाँ पे कुछ कुछ जगह है जहाँ पे रेंट पे मिलता है, यू नो, ऑल दीज इक्विपमेंट्स एंड स्टफ. गोइंग सोलो इज समथिंग आई रियली लव. And you know, it's gonna be an adventure kind of challenge which I always look forward to. This part, yahan pe mountains hai, and on that side also you have mountains. And this in between over here is a valley because it's a flat land. But the valley is also situated at an altitude of around 8,000 feet, I guess. And that is where you will see most of the people living, all the house and everything. भैया आपको पता है यहाँ टेंट रेंट पे कहाँ मिलता है? गाड़ी के पास. Okay. छोटी गाड़ी के पास. वहाँ पर मिलेगा. पहलगाम के पास रहता है. पहलगाम. उसका अंदर जाना वो इस तरफ है होटल उसका. आपके यहाँ रेंट पे मिलता है क्या टेंट? रेंट पे मिलता है. कितने जनों के लिए? एक नाइट के लिए. टेंट और स्लीपिंग बैग? स्लीपिंग बैग भी मिलता है. कितने का है रेंट? टेंट का है 500, स्लीपिंग बैग का है 200. 500, 200. और वो गैस स्टोव मिलता है क्या, छोटा वाला? गैस स्टोव भी मिलता है, लेकिन अब देखिएगा किसके पास शायद होगा. ओके, तो 500 और 200 उसका स्लीपिंग बैग का. मैं, मेरे को परसों चाहिए, थर्सडे को. अभी ये आगे जाके गली में गेस्ट हाउस. आप कहाँ से? मैं बैंगलोर से. आप गए हो क्या वहाँ? उधर ही 6 महीने उधर ही रह करता हूँ. हाँ, और भी लोग मिले थे जो ये करते हैं उधर बैंगलोर में. आई गॉट टू नो दैट टेंट ऑन रेंट इज पॉसिबल. स्लीपिंग बैग्स भी मिल जाएंगे और आई विल ऑल्सो गेट दिस, व्हाट यू से, अ गैस स्टोव इन केस आई वॉन्ट टू कुक एंड ऑल दैट. अच्छा लगा मुझे, लेकिन अभी द मेन कन्फ्यूजन इज दैट वेदर आई शुड बी गोइंग विद अ गाइड और गोइंग सोलो. एडवांटेजेस भी है, डिसएडवांटेजेस भी है दोनों के, सो लेट्स सी. वो तो आपको देखना पड़ेगा अगले व्लॉग में, बिकॉज मुझे भी एज ऑफ नाउ नहीं पता क्या होने वाला है. बट आई एम रियली एक्साइटेड टू डू अ ट्रैक इन कश्मीर. मैन, व्हाट ब्यूटीफुल लैंडस्केप्स. बट देन इट्स अ चैलेंज, इट्स एन एडवेंचर विच आई विल डेफिनेटली एंजॉय. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट, अलोन और विद अ गाइड, डजंट मैटर. बट स्टे ट्यून्ड. इफ यू आर न्यू टू माई चैनल, प्लीज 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 सब्सक्राइब एंड कॉमेंट डाउन बिलो वट एवर यू फेल्ट. आई विल सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो.